जानते हैं कि करोड़ों का जो है कि खेत है, करोड़ रुपए का खेत है और उसमें लाखों रुपए की लागत से फसल इसमें डालता है, फसल रोपता है, उगाता है और हो या ना हो वो ऊपर वाले के ऊपर छोड़ देता है सीधे, कहता है हे भगवान तू जानो तेरा काम जानो। तो किसान जैसा जुआ खेले, उसके बाद भी जब फसल बड़ा होगा तब पक जाएगा, इसका कोई रखवाली करने वाला नहीं है ना। अब फिर भी वो उसके घर में जाए कि ना जाए अब ये भगवान ही जाने। चलिए तो धन्यवाद।